हेलो दोस्तों, आज हमारे घर के पास नेशनल हाईवे पे एक ग्रैंड विटारा का एक्सीडेंट हुआ है। न्यू ग्रैंड विटारा का। ये देखिए, ये बाइक को ऐसे इधर मारा है। बाइक वाले को इंजरी भी आया है। ये इसका हेडलाइट भी पड़ा हुआ है। हेडलाइट, फेंडर लाइनर सब कुछ इधर पड़ा हुआ है। देखिए DRL जो है सारा सब कुछ गिरा हुआ है। बाइक का ये हाल है। इसका व्हील कैप भी बाइक के साथ ही है। व्हील कैप, मिरर, ये बाइक का हाल है। गाड़ी इधर से पूरा मार के ये सीधा इधर से आके ये पूरा दीवार से रगड़ते हुए, ये देखिए पूरा इधर का पूरा, ये देखिए वो पूरा वाल को भी खड्डा हो गया वाल में। ये पूरा इधर से साइड से देखिए, उधर पूरा घसने का पूरा मार्क है। पूरा घस के ये तो होल कर गया। वाल को तोड़ के घस के पूरा इधर जाके वो पिलर में जाके अटका है। আমরা এখানে বিঘ্নাতে